दोस्तों यहाँ पर ये लड़की कुछ काम कर रही होती है, तभी इसको बाहर से कुछ आवाज आती है। तभी बाहर से एक चोर आता है जिसके पास कुछ चोरी के पैसे होते हैं। चोरी के पैसे वहीं पर रखने लग जाता है। तभी ये बाहर देखता है तो कोई नहीं आ रहा होता है। दरअसल इसके पीछे पुलिस लगी होती है। ये जो चोर होता है, इस चोर को कुछ भी नहीं पता होता है कि पीछे नर्स छुपी है और नर्स इसको सब कुछ देख लेती है पैसे रखते हुए। मगर ये चोर इंटरनेशनल होता है। ये सोचता है क्यों ना यार पैसे यहीं छुपा दिए हैं, क्योंकि हॉस्पिटल में तो कोई विश्वास ही नहीं करेगा। बहुत ज्यादा चालाक होती है। पैसों के लालच में ये वहाँ से निकलती नहीं है और वहाँ से चला जाता है। फिर जो लड़की ने किया उसे देखने से पहले हे प्रभु, मेरी वीडियो को जो लाइक और सब्सक्राइब करे उसके माता पिता की उम्र बढ़ा देना। वहाँ से निकल के आती है और ये नर्स देखती है पैसे वहीं पर छुपे होते हैं। तब ये फूल निकाल के उसमें से पैसे निकालने लग जाती है। इस नर्स के घर पे खाना वाना नहीं बनाता यार, जो ये सारे पैसे उसके ले जाती है।